475 DI के कुछ वेरिएंट्स। इनलाइन इंजन बैन करने के लिए डैशबोर्ड पर एक स्टॉप नॉब, लाल या काले रंग का खींचने वाला बटन होता है। यूज बाहर की तरफ खींचें और पकड़ कर रखें जब तक इंजन बैन न हो जाए। फिर चाबी को ऑफ करें। नए मॉडल्स में कार की तरह बस चाबी की को ऑफ पोजीशन पर घुमाने से इंजन बैन हो जाता है। तो टायरों के नीचे पत्थर या इन चौक जरूर लगाइए। इंजन बैन करने से पहले 1 to 2 मिनट तक इंजन को आइडल स्पीड पर चलने दें ताकि इंजन ठंडा हो सके। टर्बोचार्ज मॉडल्स के लिए ये बहुत जरूरी है। क्या आपको ट्रैक्टर की गियर शिफ्ट करने या हाइड्रोलिक सिस्टम के बारे में कोई और जानकारी चाहिए?